Hi everyone, it's the Thesirsagz slash the reviewer, and today we are fixing a flat tire. And for that you'll need this toolkit which contains a lot of tire repairing stuff like tire levers, some glue and stickers for the punctures not wounds. And okay, let's go. Let's fix this tire and let's go for a ride. Okay, these are called the tire levers. You will need these to remove the tire, then the tube, then fix the tube, then put them back, and you'll need the tire lever to put the tube back in the wheel. Okay, let's go. Let's watch. Okay, the wheel is coming up. अब क्या करना है next देखते हैं. It's very simple, like one of my friends said, it's like putting a band-aid on your ass if there is a puncture in your ass. So there is a puncture in this wheel, we'll fix it. Okay, let's go. Now I will use the tire levers to remove the tube. Remove the tire first, then we'll remove the tube. So put it inside the rim of the wheel and the tube. See, exactly like this. To remove the tube from the rim, detach it. Then we'll remove the tube of the bike. Very simple process. I just learned this from a bike repairing shop, not from YouTube. This is practical knowledge, not YouTube knowledge. Okay, so this is gonna be off in a second. Keep watching. Okay, so here, before we remove the tube of the bike, I need to remove this thing. I don't know what is it called. Tube valve fin. I really don't know what is it called. So remove that thing first. And also remove the little bolt that goes inside just to keep it intact to the rim. So remove that one also. Keep them at one place so that you don't lose them. Then pull it out from that side first. वहाँ से ही खींचना है, ठीक है. इसको थोड़ा अंदर पुश करो, फिर उसको बाहर से खींच लो. Exactly like this. ओके, एक बार ये निकल गया तो अभी हम इसको आराम से साइड से धीरे धीरे निकालेंगे. तो खींचना ही है और कुछ नहीं. खींचते जाओ. ठीक है, अब ये निकल जाएगा. अभी हम चेक करेंगे होल है कहाँ पे. ओके, अभी ट्यूब निकल गया. अभी इसमें चेक करना है पंक्चर कहाँ पे है. वो कैसे चेक करना है? तुमने देखा होगा जो साइकिल रिपेयरिंग करने के लिए जाते हो वो क्या करता है, तो वही करना है. इसमें थोड़ा प्रेशर डालो अपना हैंड पंप से और फिर देखते हैं कहाँ से हवा निकल रहा है. ठीक है, लेट्स गो. ओके, नॉर्मली वो लोकल रिपेयर शॉप क्या करता है, इसमें प्रेशर डालने के बाद पानी में डुबा के चेक करता है कि कहाँ पे होल हुआ है. लेकिन अभी तुम रास्ते में जा रहे होगे तो कहाँ नदी दरिया समुद्र ढूंढोगे. ठीक है, तो अभी इसमें ऐसे फील करना है कि सुनना है कि कहाँ से आवाज़ आ रहा है. तो जैसे कि अभी मुझे यहाँ पे सुनाई दे रहा था वहाँ पे आवाज़ आ रहा है, तो वहाँ पे मैं थोड़ा मार्क कर दिया. यहाँ पे आ रहा है, तो इसको क्या करना है, वहाँ पे पैच लगाना है. तो पैच लगाने से पहले वो पैच जो है वो ऐसे नहीं रहता है, उसका एक ग्लू है. और वो ग्लू लगाने से पहले वो नीचे देख रहे होगे वो ग्लू वाला डब्बा पड़ा है छोटा सा, उसमें वो ग्लू है. तो इसको लगाने से पहले इसमें थोड़ा उसको सरफेस जो है उसको थोड़ा रब करना पड़ेगा सैंड पेपर से, या फिर कुछ और साफ चीज़ हो तो उसमें भी कर सकते हो. इसको थोड़ा अच्छे से साफ
घिसते रहना। ये थोड़ा अच्छे से उसको रब करना पड़ेगा, ठीक है, क्योंकि लास्ट टाइम नहीं, यही वीडियो है, इसमें जो मैं किया था और उसके ऊपर ये जो स्टिकर लगाया ना, इसको अच्छे से रब नहीं किया था मैं, तो इसलिए क्या हुआ ना, वो पंक्चर सही से काम नहीं कर रहा है। मतलब पंक्चर का जो पैच लगा है वो लगा तो है, लेकिन वो प्रेशर उसमें डालता हूँ तो एक दिन रहता है, उसके बाद फिर से निकल जाता है, क्योंकि मैं उसको अच्छे से रब नहीं किया था। तो घिसते रहने का, और उसका जो होल जहाँ पे है, पंक्चर जहाँ पे है, उसको थोड़ा एरिया, मतलब थोड़ा ज़्यादा बड़ा एरिया कवर कर लेना, मतलब उसको रब करके सैंड पेपर से, ताकि वो जो स्टिकर है वो अच्छे से लगेगा उधर, नहीं तो फिर निकल जाएगा। तो मैंने जो किया था, अभी जो किया है, ये अच्छे से हुआ नहीं है, इसको मुझे फिर से उसको घिस के उसके ऊपर लगाना पड़ेगा। तो बाकी प्रोसेस तो सेम ही है, बस थोड़ा अच्छे से घिसा नहीं था इसलिए मेरा फेलियर हो गया, तो तुम वैसे मत करना, थोड़ा अच्छे से रब करना। सॉरी। फिर उसके ऊपर ये वाला स्टिकर लगा देने का, और लगाने के बाद उसको थोड़ा हमर तो नहीं होगा, ये जो लीवर है इसको यूज़ करके मैं थोड़ा उसको ऊपर 2-4 स्टम्प किया, ताकि वो अच्छे से फिट हो जाए। ओके, इट्स ऑलमोस्ट डन, रेडी। नाउ वी आर गोइंग टू put the tube back in the wheel, then we'll put the wheel back in the bike, ready to ride. Fixed. ओके, ये फिक्स हो गया है। अभी मैं इसके अंदर प्रेशर थोड़ा डाल के चेक कर रहा हूँ कि कहीं एयर तो लीक नहीं हो रहा है। लीक हो रहा होगा तो मतलब मिशन फेल्ड, वी नीड टू रीट्राई, जो कि मैं बाद में करने वाला हूँ, तो उसको वीडियो में तो नहीं डालूँगा। ओके, तो अभी इसको चेक किया मैं, कोई लीक नहीं हो रहा था उस टाइम, तो वी आर रेडी टू पुट इट बैक इन द व्हील फर्स्ट। सो या फाइंड द होल फर्स्ट वेयर द वाल्व पिन विल गो इन, फिर उसको पहले डालने का अंदर, उसके बाद पहले तो प्रेशर निकालने का टायर से, फिर उसको अंदर डालने का, वाल्व पिन का जो होल है उसके अंदर डालो, फिर बाद में बाकी धीरे धीरे से अंदर घुसाते जाओ, और फिर एंड में रहेगा अपने को अपना जो टायर है उसको रिम के अंदर भी डालना है ना, जो बाहर ऐसे दिख रहा है, तो वो रिम को ट्यूब को टायर में डालने के लिए फिर से हम लोग वो टायर लीवर का यूज़ करेंगे। ओके, ठीक है, लेट्स कीप वॉचिंग। ये एंड वाला थोड़ा ट्रिकी है, मतलब अपने को फिर से यूज़ करना पड़ेगा वो लीवर। तो देखो ये कैसे होता है, वो सिंपल है लेकिन थोड़ा ट्रिकी है। वो बाद में जो थोड़ा सा एंड में रह जाता है ना अंदर डालने के लिए, तो उसको ऐसे टायर लीवर यूज़ करना पड़ेगा और ऐसे आराम से डालना पड़ेगा।
Okay, it's all fixed now. The smell of success has already touched my nose, fucking my nose up. Now let's go for a short ride. Let's call it a test ride and check it out. Okay, let's go. Ignore the men walking on the street. They have every right to walk on the street, even the cats. Just ignore them for the time. Also ignore the cow and this girl and this handsome man. Oh no, don't ignore this handsome man. Is it ready? What do you think? Looks like it's good. Yeah. Okay, I'm going for a ride now. Thanks for watching. Now like, share, comment, delete, upload, uninstall, sell, buy, whatever you like. And see you next time. Bye bye.